असलकम आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल पाकिस्तान टोका चक्की आज हम आपको बताएंगे कि टोके के लिए जो बेल्ट इस्तेमाल किया जाता है वो आपको कौन सा बेल्ट इस्तेमाल करना चाहिए ये हमारी अपनी शॉप है इधर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कौन सा बेल्ट कौन सी क्वालिटी का आपको इस्तेमाल करना चाहिए सबसे पहले ये क्वालिटी है इसकी साइड चेंज करता हूँ आपको सीधा दिखाता हूँ ये बेल्ट है सुपरेशिया वी बेल्ट ठीक हो गया और आगे ये लिखा हुआ है सी एक्सौ चौदह बेल्ट का नंबर है सी एक सौ चौदह टोके को जो बेल्ट लगता है 112 से लेकर 130 तक जो है ना हर हाँ टोके का साइज़ एक अलग-अलग होता है यह साइज़ हर हाँ टोके को लगता है तो जब भी आप दुकान पर आए तो आप सबसे पहले तो पहले वाला बेल्ट साथ ले आए अगर वो आपके पास नहीं है तो उसको नंबर निकाल कर लेकर आए ज़रूर ठीक है क्योंकि जब भी कुछ लोग आते हैं हमारी शाह पर तो उनको बेल्ट का मालूम नहीं होता हमें कहते हैं कि टोके का बेल्ट दे दो मगर उनको नंबर का नहीं मालूम होता ठीक है तो ये बेल्ट हम आपको दिखा रहे हैं सुपर एशिया का बेल्ट इसकी बैकग्राउंड देखें आप इसकी जो जिल्द है वो देखें आप बिल्कुल नाजुक जी है तो ये वो बेल्ट है जो अक्सर लोग धोखे में आकर ख़रीद लेते हैं क्योंकि ये हल्की क्वालिटी है इसकी झील आप देखें पहले से जो है ना खड़ रही है एक तो प्लेन बिल्कुल नहीं है इसकी ये बेल्ट जो है ना इसकी दो नंबरी यहाँ से आपको मालूम कर सकते हैं और अच्छे वाला बेल्ट ये है आप देख रहे हैं आपको सानवा वी बेल्ट सी एक सौ सोलह ये फोर प्लस फोर है इसके ऊपर लिखा हुआ है ये टोके के लिए बहुत ही अच्छी क्वालिटी है जब भी किसी भी दुकान पर आप आएं तो ये बेल्ट इस्तेमाल करें और यही बेल्ट ख़रीदें क्योंकि यह बेल्ट काफ़ी अरसा जो है ना चलता है आपको इसकी कंप्लेन नहीं आएगी और ये बेल्ट जो है बिल्कुल ही कुछ दिन निकालता है जो सुप्रेशिया का है इसके अलावा और भी काफ़ी सारी क्वालिटी हैं इसके लोकर मगर ये सानवा बेल्ट जो है ना सानवा प्लस फोर प्लस फोर ये बहुत ही अच्छा बेल्ट है ठीक है इससे भी अच्छा एक बेल्ट होता है मगर वो आपके लिए नहीं ठीक क्योंकि इतना महंगा बेल्ट आपको ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं है टोकी के लिए बेस्ट बेल्ट है कम से कम पाँच छः साल आप आराम के साथ इसके साथ गुजार सकते हमारे पास ए का बेल्ट बी का बेल्ट और सी का बेल्ट तमाम बेल्ट अवेलेबल हैं हर साइज़ के अंदर ये जो बेल्ट आप देख रहे हैं सानवा फ़ोर प्लस फ़ोर इसकी जील देखें और ये देखें कितनी सफाई के साथ इसको तैयार किया गया है और इसका आपको कैसे मालूम होगा अच्छे वाले बेल्ट और आम बेल्ट के अंदर इसके अंदर और भी काफ़ी सारी क्वालिटी आ रही हैं मगर ये काफ़ी सारा अच्छा बेल्ट है आप को ये भी बेल्ट दिखाते हैं ये सानवा फोर प्लस फोर है और इसके साथ है एक ब्लू कलर का वो भी आम बेल्ट है और उसके साथ नीचे जो है फिर हमारे पास वही बेल्ट सुप्रेशिया ये देखें ना आप इसकी जिल्द कितनी अच्छी है और इसके वज़न में भी कम होगा जो बेल्ट काफ़ी सारा भारी होगा वज़न जिसका ज़्यादा होगा वो बेल्ट लोकल बेल्ट होगा जो जिसका वज़न कम होगा वो बेल्ट अच्छा होगा क्योंकि उसके अंदर ज़्यादा रबड़ होती है इसलिए उसका वज़न ज़्यादा होता है और इसके अंदर ज़्यादा धागा होता है बहुत मज़बूत वो ये तंदी होती है इसके अंदर इसलिए वो जो है ना गला थोड़ा सा ख़राब है मैं इसको काट नहीं सकता माजरत इसके लिए और ये बेल्ट हमेशा आप इस्तेमाल करें टोके के लिए इसके अलावा काफ़ी सारी और क्वालिटी है हमारे पास नेक्स्ट आपको इससे अच्छा जो बेल्ट है वो भी आपको बताएंगे कि उसकी प्राइस भी क्या बताएंगे ये सानवा बेल्ट जो आपको बता रहे हैं इसकी प्राइस इस वक्त जो है सात रुपये पचास पैसे चल रही है और जो हमने आपको नीचे पहली बार दिखाया था उसकी प्राइस जो है छः रुपये चल रही है और इसके साथ एक और बेल्ट है उसकी प्राइस पाँच पाँच रुपये पचास पैसे चल रही है अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मिलते हैं अब आपके साथ नए वीडियो के साथ अल्लाह हाफिज़